लेट्स अज्यूम तुम मेरे वीडियो देखते हो एंड जाके लोगों से बात चालू करते हो एंड कुछ दिनों के बाद तुम्हें रियलाइज़ होता है कि यार जितना मैं खुद से जाके बात कर रहा हूँ उतना कोई मेरे से आके बात नहीं करता है। होता है, बहुत बार होता है। तुम खुद सोच के देखो, तुम बहुत सारे दोस्ती इसलिए ही टूटे होंगे क्योंकि तुम ही आगे से रिप्लाई करते थे, आगे से तुम ही आगे से मैसेज करते थे, आगे से कुछ नहीं आता था एंड धीरे धीरे करके बात कम हो जाती है। एंड अगर तुम भी ये चीज़ चालू कर दो, तुम्हें थोड़े दिन में रियलाइज़ होता है कि तुम ही एफर्ट डाल रहे हो, आगे वाला एफर्ट नहीं डाल रहा है, जो नॉर्मल है क्योंकि सब तुम्हारी जैसे कॉन्वर्सेशन या ये सब सीखने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। अपने दिमाग में सबसे पहले चीज़ ये डालो और अपने दिमाग में ये चीज़ भी डाल लो कि तुम कॉन्वर्सेशन क्यों सीख रहे हो। तुम जाके लोगों से और बात क्यों कर रहे हो, तुम एकदम अपने कंफर्ट जोन के बाहर जाके क्यों बात कर रहे हो। 3 रीज़न के कारण, मैं तो ये 3 रीज़न के ही कारण चालू करता हूँ। सबसे पहला कि मैं अपने जैसे लोग खोज पाऊँ, जो मेरे जैसे बकचोद लोग हो, मेरे जिनके साथ बनती है, उन लोग को मैं खोज पाऊँ। दूसरा चीज़ ये है कि मेरे अंदर सोशल एंग्ज़ायटी थोड़ी-सी कम हो। सबके अंदर सोशल एंग्ज़ायटी किसी न किसी लेवल पे होती है। धीरे-धीरे ही लोग करके बाहर आते हैं एंड जिसको है ही नहीं भाई, हैट्स ऑफ टू हिम, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। या तो उसको पता ही नहीं उसने डेवलप किया तो कुछ और चीज़। एंड थर्ड चीज़ कि वो बहुत सारे नए डोर्स खोलता है। अब मैं क्या बोल रहा हूँ? सबसे पहले पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये कि मेरे को मेरे जैसे लोग मिलेंगे। अगर तुम एक नए क्लास में गए, वहाँ पे 20 लोग खड़े हैं या फिर चलो 19 लोग खड़े हैं, तुम हमें मिला के 20 लोग हैं। या फिर मैथ्स के लिए क्या बोलूँ मैं, चलो 20 लोग ही मान लेते हैं। तुम जाके सबसे बात करते हो, तुम्हें रियलाइज़ होता है कि 3 लोग तुम्हारे जैसे एकदम बकचोद हैं। तुम्हें अपने लोग मिल गए एंड तुम उनके साथ ही घुल-मिल सकते हो एंड फिर अपनी पूरी कॉलेज लाइफ़ ऐसे निकाल सकते हो। बट अगर तुम सबसे बात करोगे, तुम्हें क्लास की भी आस-पास की चीज़ पता चलेगी। नंबर 1 एक चीज़ हो गया, नंबर 2 तुम्हारा सोशल एंग्ज़ायटी कम होगा। जितने लोग से बात करोगे तुम सोचोगे नहीं कि भाई ये मेरे बारे में सोच रहा है। स्पॉटलाइट इफ़ेक्ट बोलते हैं ना, कि तुम्हें लगता है कि भाई सब तुम्हारे बारे में ही सोच रहे हैं जब तुम करते हो। बट नहीं भाई, उनकी भी लाइफ़ है, वो भी सोच रहे हैं कि भाई ये मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा, मेरा पैंट ठीक है कि नहीं है और मेरे बाल ठीक लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं। अगर यार आज घर जाऊँगा तो फिर बारिश हो गई तो भीग जाऊँगा क्योंकि मैं नीचे वाला रेनकोट लाया ही नहीं हूँ। बहुत सारी चीज़ हो सकती है, कोई तुम्हारे बारे में नहीं सोचता है। एंड जब तुम्हारे मन में जाएगा, तुम सबसे फ़ैमिलियर होगे तो तुम्हारे अंदर की एंग्ज़ायटी अपने आप कम होगी। एंड नंबर 3, जब तुम और भी जाके लोगों से बात करो, तुम्हें रियलाइज़ होता है कि भाई जो असाइनमेंट मिला था उसके पीछे वाले पन्ने में भी एक चीज़ लिखा है जो तुम्हें करना था। ये तुम्हें कैसे पता चलता? नहीं पता चलता जब तुम सबसे बात नहीं करते तो। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ एकदम आउट ऑफ द वे जाओ, सबसे बात करो, ये करो। नहीं, असल में मैं बोल रहा हूँ बट एक्सपेक्ट वापस मत करो। क्योंकि जब तुम किसी से घुलते-मिलते हो तो बहुत सारे चांसेस है कि वो तुम्हें पसंद नहीं आएगा, तुम्हें वो पसंद नहीं आएगा। एंड वो चलता है। तुम्हें सबसे फ्रेंडली रहना है, सबका फ्रेंड नहीं बनना है, सबसे फ्रेंडली रहो। बहुत सारे समय लगेगा, यार ये मेरे को इंक्लूड नहीं कर रहा है, यार ये वो नहीं कर रहा है, यार ये नहीं कर रहा, कुछ नहीं होता। तुम सबसे अच्छे से बना के रखे हो, अपने आप चीज़ें बेहतर होगी। क्योंकि अगर हम 2 एंड में हैं, जितना मैं हूँ, मैं किसी से बात नहीं करता, मेरे को मतलब नहीं है। नहीं है तो नहीं है भाई, ठीक है? यहाँ पे तुम्हें बहुत सारी चीज़ें नहीं पता चलती, बट दूसरे एंड में देखें कि यहाँ पे तुम सबसे बात कर रहे हो, तुम्हें बहुत सारी चीज़ें पता चल रही है, तुम एक सोशल सर्कल में रहते हो, तुम्हारा माइंड भी अच्छा रहता है, तो यहाँ वाला सोचता है कि भाई ये है, वो है एंड वो कोप करता है। मैं भी पहले कोप ही करता था। बट धीरे-धीरे बात करोगे, जितने लोग से करोगे उतना तुम्हें लगेगा यार ठीक है, सबसे बात कर रहा हूँ, 1-2 इंटरैक्शन मिली हुई तो भी चलता है। आई एम अ हाइली सोशल पर्सन। जितना मुझे है, मैं हूँ इंट्रोवर्ट, बट जितना लोगों से बात करके उतनी चीज़ें पता चली कि उतने दरवाज़े खुलेंगे एंड उतना फ़ायदा होता है। अपने दिमाग में डालो, जितना लोगों से बात करूँगा मैं, उतना ज़्यादा मेरा फ़ायदा होगा, उतनी ज़्यादा मैं चीज़ें सीखूँगा। मान लो तुम अभी नया-नवेला जिम चालू कर रहे हो या फिर जिम जाके भी मेहनत लगती है। तुम्हारे सामने 5 बैडमिंटन रैकेट हैं। तुम सबको पकड़ के देखोगे, तुम्हें लगेगा यार इसका ग्रिप अच्छा है, इसका वेट अच्छा है, इसका ये अच्छा है। ग्रिप ये वाले उसमें लग सकता है, मेबी वेट कुछ 10-20 ग्राम ही बढ़े, बट बराबर लग रहा है। तुम ऐसे चीज़ें ट्राई आउट कर सकते हो। वैसे ही जब तुम बहुत सारे लोग से बात करोगे, तुम बहुत सारे लोग से मिल पाओगे और उसके बाद ही चीज़ें ट्राई होगी। समझे? जितने लोग से बात करोगे उतना अच्छा है। ये मत सोचो कि ठीक है भाई, मैं ही जाके बात कर रहा हूँ, मैं ही डेस्परेट लग रहा हूँ, कुछ नहीं होता। तुम जाके सबसे बात कर रहे हो एंड जब तुम पहले इनिशियली थोड़ा-सा एफर्ट डालोगे, उसके बाद वापस तुम्हें एफर्ट मिलेगा। जो तुम्हें पसंद करता है वो खुद आके बात करेगा। तुम भी जाके बात करोगे, वो भी तुमसे आके बात करेगा। कुछ लोग को और टाइम लगता है, कुछ लोग को 1, 2 हफ्ते, 3 हफ्ते, 1 महीने, 2 महीने लग जाता है बात करने में। उनके बाद लगता है कि हाँ भाई, ये अच्छा इंसान है, इसके साथ मैं बात कर सकता हूँ। फिर वो आगे से रेसिप्रोकेट करेगा। एंड सबको ये चीज़ नहीं आता है। इतना दिमाग में डाल लो। तुम्हें एफर्ट डालना है, भले ही वापस ना मिले।
धीरे-धीरे करके तुम्हें रियलाइज़ होगा अच्छा ऐसा है, अच्छा ऐसा है। समझे? बस आज के लिए इतना ही। बाय-बाय।